Let us see question fx is equal to mod x plus x plus 1 and x belongs to open interval minus 1 to 2. And we have to check continuity of this function in given interval, right? So, हमें देखना है कि ये function given interval minus 1 to 2 पे continuous है या नहीं है. इसके लिए हमें first of all इस function की definition लिखनी होगी, redefine करना होगा function को. Function में modulus की दो term है, mod की दो term है, इसलिए first of all आप उन दोनों को redefine करेंगे. अगर mod x को redefine किया जाता है, mod of x is minus of x if x is less than 0 and x if x is greater than equal to 0. Mod x को हम redefine करते हैं, तो definition क्या होगी mod x की? Mod x is minus of x for x less than 0. 0 से smaller points के लिए mod x क्या होगा? Minus x and mod x will be x for x greater than 0. 0 से greater points के लिए mod x क्या होगा? X. And mod of x plus 1 को अगर redefine किया जाए, x plus 1, so it will be minus of x plus 1, right? इसके लिए आप ये कर सकते हो, mod के अंदर जो term है, उसको आप 0 put कर सकते हैं, x plus 1 is equal to 0. So you will get x is equal to minus 1. Definitely ये function minus 1 पे अपने definition change करेगा, right? इसमें आप ये भी देख सकते हैं, minus 1 आपका एक critical point है, minus 1 पे function अपने definition change करेगा, nature change होगा function का. अगर minus 1 के से greater point आप कोई लेते हैं, minus 1 से greater point जैसे कि 0, 0 को अगर आप x plus 1 में डालेंगे, so it will be positive, right? And minus 1 से smaller point जैसे कि minus 2, minus 2 आप यहां put करते हैं, minus 2 plus 1, it will give you minus negative आएगा, right? So इस negative value को, क्योंकि mod का answer हमेशा positive होता है, इस नेगेटिव वैल्यू को पॉजिटिव बनाने के लिए हम एक माइनस साइन अलग से डाल देंगे, यानी कि इस पार्ट पे फंक्शन के लिए हमें क्या लगाना होगा, एक माइनस और, राइट? सो दिस इज फॉर लेस देन माइनस 1, फॉर x लेस देन माइनस 1. फंक्शन की डेफिनेशन कैसी है, फंक्शन का नेचर कैसा है? नेगेटिव है, नेगेटिव है, और क्योंकि मोड का आंसर हमेशा पॉजिटिव होता है, तो उसको ये वैल्यू x plus 1 नेगेटिव है, इसके बाहर एक माइनस और लगा दिया, so now it is positive, क्योंकि दो minus की terms मिलके क्या हो जाएगा, positive. And for x greater than minus 1, for x greater than or equal to minus 1, mod of x plus 1 will be x plus 1, क्योंकि इस interval के लिए function क्या है, already positive है, so mod of x plus 1 will be x plus 1 for x greater than minus 1. Now अब कलेक्टिवली दोनों फंक्शंस को देखा जाए, mod x ने अपनी डेफिनेशन चेंज की है 0 पे, 0 से पहले mod x का आंसर क्या है, minus of x, and 0 and 0 के बाद mod x का आंसर क्या है, x, right? And mod of x plus 1 को हम देखते हैं, mod of x plus 1 अपना नेचर चेंज कर रहा है minus 1 पे, minus 1 और minus 1 के बाद के पॉइंट्स पे फंक्शन का नेचर कैसा है, फंक्शन की वैल्यू क्या है, x plus 1, और इससे जस्ट पहले फंक्शन की डेफिनेशन क्या है, minus of x plus 1, right? अब अगर हम फंक्शन को रीडिफाइन करते हैं, सो हम अपने फंक्शन को लिखेंगे fx is equal to, देखिए जरा, फर्स्ट ऑफ ऑल हम लिखते हैं minus infinity से minus 1, बट हमारी तो डेफिनेशन minus 1 से 2 के बीच में है, minus 1 से 2 के बीच में, right? So, minus 1 से 0 के बीच में, minus 1 से 0 के बीच का interval हम देखें, minus 1 पे open है, और इसको भी open ही ले लेते हैं, so minus 1 से 0 के बीच में, mod of x की value है minus of x, so mod of x के जगह लिखेंगे minus of x plus, mod of x plus 1, mod of x plus 1 इस interval पे क्या है, x plus 1, इस इंटरवल पे mod of x plus 1 की वैल्यू क्या है, x plus 1, so यहां होगा x plus 1, right? And this is for minus 1 to
0, minus 1 is less than x less than 0, right? And now हम चेक करेंगे 0 से 2 के लिए, 0 से 2 के लिए mod x, 0 से 2 के लिए mod x की वैल्यू है x, इसलिए mod x के जगह लिखा जाएगा x, and mod of x plus 1, इसकी वैल्यू 0 से 2 के लिए सेम ही है x plus 1, so यहाँ पर आएगा plus x plus 1, right? This is for 0 is less than x less than 2, right? Okay. ये हमने फंक्शन को रीडिफाइन कर लिया है, अब हम चेक करते हैं कि क्या ये फंक्शन कंटिन्यूअस है। फंक्शन अपने डेफिनेशन चेंज कर रहा है 0 पे, right? So at x is equal to 0, at x is equal to 0. अगर फंक्शन के लिए लेफ्ट हैंड लिमिट फाइंड की जाए, लेफ्ट हैंड लिमिट इज इक्वल टू लिमिट x टेंडिंग टू 0 माइनस, हम फंक्शन की लिमिट फाइंड कर रहे हैं 0 से स्मॉलर पॉइंट्स पे, व्हेन x 0 को अप्रोच कर रहा है लेफ्ट हैंड साइड से। अगर x 0 को लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच कर रहा है, इन दैट केस x विल बी स्मॉलर देन 0। x 0 को कहां से अप्रोच कर रहा है? लेफ्ट हैंड साइड से, सो x विल बी स्लाइटली स्मॉलर देन 0, एंड इफ x इज स्मॉलर देन 0, x इज स्मॉलर देन 0, इन दैट केस वैल्यू ऑफ फंक्शन इज दिस, that is you can say it is 2x, xx cancel हो जाएगा, it is 1 only, right? 1, which is equal to constant function की limit, क्योंकि constant होती है, its answer will be 1, right? Then we will try to find right hand limit, limit x approaches to 0 plus, in this case x 0 को कहां से approach करेगा? Right hand side से, so x will be slightly greater than 0, x 0 से थोड़ा सा बड़ा होगा, and if x is slightly greater than 0, in that case x is slightly greater than 0, in that case definition of this function will be this, that is 2x plus 1, right? इसमें अगर हम x को 0 put करते हैं, right, so it will be 2 into 0 plus 1, that is 1. यहाँ पर आपको 0 plus h पुट करने की जरूरत नहीं है, मेनली ऐसा हम ऐसे केसेस में करते हैं जहां 0 अपॉन 0 की फॉर्म बनती हो, राइट? सो दिस इज 1, हेंस LHL एट x इज इक्वल टू 0, बोथ LHL इक्वल टू RHL, साथ में हमें यहां फंक्शन की वैल्यू देखनी है कहां पर, एट x इज इक्वल टू 1, so sorry, at x is equal to 0, at x is equal to 0 fx will be, x is equal to 0, equal to का sign second definition में है, right? यहाँ पर इसलिए at x is equal to 0 function की हम definition क्या लेंगे, 2x plus 1, 2 into x plus 1, x के जगह हमें 0 put करना है, 2 into 0 plus 1, so this will give you 1, right? Now at x is equal to 0, LHL is equal to RHL, LHL और RHL दोनों equal हैं, and they are further equal to definition of function, value of function at 0, f0, right? और अगर ये तीनों equal होते हैं, in that case fx is continuous, fx is continuous at x is equal to 0, 0 पे हमारा function continuous है, right? अब क्योंकि हमें definition given है, x belongs to minus 1 to 2, so minus 1 से जस्ट पहले, minus 1 से जस्ट पहले हमारा फंक्शन डिफाइन नहीं है, और 2 के ग्रेटर पॉइंट्स के लिए हमारा फंक्शन डिफाइन नहीं है, हमारा फंक्शन सिर्फ minus 1 से 2 के बीच की वैल्यूज के लिए डिफाइन है, राइट? अभी हमने फंक्शन की कंटिन्यूटी डिस्कस की है at x is equal to 0, so between minus 1 and 0, between minus 1 and 0, now minus 1 is less than x less than 0. For this interval, fx, what is fx? इस interval के लिए, minus 1 से 0 के लिए, fx क्या है? fx की value यहां से क्या आएगी? 1. fx is equal to 1, which is a constant. Which is a constant. Which is constant. And we know constant functions are always continuous.
implies fx is continuous. So minus 1 से 0 के इंटरवल पे हमारा फंक्शन कैसा हुआ? कांस्टेंट हो गया, सॉरी कंटिन्यूस हुआ. ऑल्सो अब हम सेकेंड लेंगे 0 से 2 के बीच के पॉइंट्स के लिए, फॉर 0 टू 2. 0 से 2 के पॉइंट बीच में जो पॉइंट्स हैं उनके लिए फंक्शन की डेफिनेशन क्या है? 2x प्लस 1, करेक्ट. सो 0 इज लेस देन x लेस देन 2. 1 नहीं लेंगे क्योंकि 0 नहीं लेंगे क्योंकि 0 पे हम डिस्कस ऑलरेडी कर चुके हैं. सो बिटवीन 0 एंड 2 व्हाट इज डेफिनेशन ऑफ fx? fx इज 2x प्लस 1, राइट. एंड 2x प्लस 1 इज ए पॉलिनोमियल एंड पॉलिनोमियल फंक्शंस आर ऑलवेज कंटिन्यूअस. व्हिच इज ए पॉलिनोमियल? पॉलिनोमियल हेंस कंटिन्यूअस, हेंस कंटिन्यूअस, राइट. अब हमने 0 पे डिस्कस किया है, 0 पे हम डिस्कस कर चुके हैं फंक्शन के डेफिनेशन, फंक्शन को की कंटिन्यूटी. माइनस 1 से 0 के बीच में डिस्कस कर चुके हैं एंड 0 से 2 के बीच में डिस्कस कर चुके हैं. दिस इंप्लाइज फॉर ऑल एक्स बिलोंगिंग टू माइनस 1 टू 2 और कहीं भी हमें फंक्शन डिसकंटिन्यूस नहीं मिला. फॉर ऑल एक्स बिलोंगिंग टू माइनस 1 टू 2 एफ एक्स इज कॉन्टिन्यूस. हमारा फंक्शन कैसा है? कॉन्टिन्यूस है. और यू कैन से देयर इज नो पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी. इस फंक्शन का इस गिवन इंटरवल में कोई पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी नहीं है.